तो जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। आप अपने फ़ोन में रिंगटोन लगा पाएंगे कुछ इस तरह की, जैसे कि आपके फ़ोन में कॉल आएगा तो अब तो रिंगटोन बजेगी जो आपने सेलेक्ट किया। अब दूसरी बार फ़ोन आएगा तो दूसरी रिंगटोन बजेगी। जितनी आप सेलेक्ट करोगे 1000, 500, 250, 10, 20 जितनी सेलेक्ट करोगे उतनी तरह की रिंगटोन बजेगी। आपके फ़ोन में अलग अलग फ़ोन आने पर अलग अलग रिंगटोन बजेगी। जैसे कि पहली बार फ़ोन आएगा तो अलग बजेगी, दूसरी बार फ़ोन आएगा चाहे किसी बंदे का हो, अलग नंबर से आओ तब भी दूसरी रिंगटोन्स बजेगी। तो दोस्तों एनी मोर टाइम लेट्स गो फॉर स्टार्ट। आपको बता देते हैं पूरा प्रोसेसर के किस तरह से आपको ये रिंगटोन्स लगानी है। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शाहिद और आप सब देख रहे हैं हम सबका चैनल टेक्निकल एस के यूट्यूब चैनल। दोस्तों अगर आपने सभी ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आइंदा आने वाली वीडियो आपको तभी मिल पाएंगी जब आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करोगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको आपके फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज होती है, जो मेमोरी कार्ड होता है, SD कार्ड वगैरह, वहाँ पर इसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपके फ़ोन के मेमोरी में एक फ़ोल्डर बना लेना है आपको। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक फ़ोल्डर बना रखा है रिंगटोन्स के नाम से। यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, आपको वो रिंगटोन सेलेक्ट कर लेनी है जो आपको फ़ोन में बजानी है। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपने मनपसंद 4 रिंगटोन जो सेलेक्ट कर रखी है, कुछ इस तरह की है। तो मैंने 4 सेलेक्ट कर रखी है। आप जितनी 4 सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, होम बटन दबा देना है और यहाँ पर आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, जिसका नाम है, ये आप देख सकते हो प्ले स्टोर पे, ये आपको इंस्टॉल कर लेनी है। इसका नाम है रेन टून रिंगटोन्स। आपको ये डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है और इसको ओपन कर लेना है। दोस्तों ओपन करने के बाद इसकी सेटिंग्स जो मैं आपको समझा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, जो सबसे पहले ओपन करोगे तो आपसे बहुत सारी परमिशन मांगेगा, तो परमिशन दे दीजिएगा। परमिशन देने के बाद आपको यहाँ पे एक प्लस का एक आइकन दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक फ़ोल्डर बना लेना है अपने जो भी नाम से बना हुआ आप, जिसकी मैं लिख लेता हूँ अपना टेक्निकल SK के नाम से एक फ़ोल्डर जो बना लेता हूँ यहाँ पे, और यस कर देता हूँ। दोस्तों यस करने के बाद आपको एक फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड फ़ोल्डर आ रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ऐड फ़ोल्डर के बाद यहाँ पर आपको वही फ़ोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जैसे कि आपने जिसमें रिंगटोन्स भर रखी थी अपने SD कार्ड में, फ़ोन मेमोरी में। दोस्तों यहाँ पर आपको ये मेरा फ़ोल्डर मिल गया। यहाँ पे एक रिंगटोन्स लिखा हुआ रहा है, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, जो कि इसमें 4 रिंगटोन्स हैं यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ चारों के चारे। दोस्तों यहाँ पे अब आपको एक बार बैक आ जाना है और बैक आने के बाद इस वाले चिन्ह पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान देना है, आपको यहाँ पे जो ये है, यहाँ पे जो चिन्ह है ना, जैसे ये मैं लगा रहा हूँ तो आपको ये चिन्ह लगाते ही एक परमिशन और मांगेगा, तो इसको परमिशन दे दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, जिसकी नो यहाँ पे जो नो प्लेलिस्ट आ रहा है, आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको वही फ़ोल्डर चुन लेना है जिसमें जो आपने अभी नया बनाया है। जैसे कि मैंने बनाया टेक्निकल SK, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसको सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, जो आपकी रिंगटोन से वो लग चुकी है अलग अलग तरीके की, हर बार अलग अलग फ़ोन पे बजेंगी। अब आपकी कुछ नहीं करना, इसके अंदर आपकी रिंगटोन से जो लग चुकी है। दोस्तों यहाँ पर और भी कई सारी सिस्टम है, जैसे कि अलार्म या मैसेज पे अगर आप लगाना चाहें या अलार्म पे लगाना चाहें तो अलग अलग इसके अंदर सिस्टम है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप वीडियो की प्रोसेसिंग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमें कमेंट करके बताएं, और दिल में जो बात है वो कमेंट में लिख दो यारो। आपको कोई किस तरह की वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता दो, मैं उस तरह की वीडियो बनाऊँगा। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें। अगर ना समझे हो तो हमें बताएं, हम दोबारा से आपको समझाएंगे। तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय फ्रेंड्स।